जी हाँ मेरे दोस्तों, आज हम आपके लिए ले आए हैं 600 लीटर का गोदरेज का ग्लास डोर साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर। जैसा कि आप देख सकते हैं राइट साइड में आपको मिलती हैं 4 बॉटल रैक्स। ये आपको पूरा का पूरा फ्रिज सेक्शन मिलेगा, 3 शेल्फ, 2 ट्विन वेजिटेबल बॉक्सेस मिलेंगे इसमें आपको। लेफ्ट सेक्शन इसमें आपको पूरा फ्रीजर मिलेगा, 60-40% का आपको इसमें रेशियो मिलेगा। 4 बॉटल रैक आपको इस सेक्शन में भी मिल जाएंगे। पूरा का पूरा कन्वर्टेबल फ्रिज मिलेगा उसमें आपको। पूरे के पूरे फ्रीजर सेक्शन को आप एज अ फ्रिज भी यूज़ कर सकते हैं, यानी 100% फ्रिज का आप इस्तेमाल भी कर सकते हैं।